أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. تمام تعریفیں ہیں اس پاک پروردگار کے لیے کہ جو اپنی رحمت سے کبھی بھی کسی بھی انسان کو خالی نہیں رہنے دیتا, اور وہ اس قدر رحیم و کریم غفور الرحیم پروردگار ہے کہ جو صرف نیک کام کرنے والوں کو ہی اپنے قریب نہیں آنے دیتا, بلکہ وہ جو گناہ کرتے ہیں اور اس کے بعد پچھتاوا لے کر توبہ لے کر پروردگار کی بارگاہ میں مغفرت کی امید کے ساتھ جاتے ہیں, پروردگار انہیں بھی فوراً قبول کر لیتا ہے. کہا جاتا ہے نا, اے سریع رضا, اے جلد راضی ہو جانے والے, کہ وہ پروردگار تو ایسا ہے جو بڑے سے بڑے گناہ پر بھی توبہ کا دروازہ کبھی بند نہیں کرتا اور فوراً راضی ہو جاتا ہے مخلوق سے. کیوں؟ کیونکہ یہ مخلوق اس کا شاہکار ہے, اور وہ پروردگار چاہتا ہے کہ یہ شاہکار ہمیشہ بلندیوں کی طرف ہی گامزن رہے. جیسا کہ میں نے ہماری گفتگو چل رہی ہے نفس کی کیفیات پر, اب یہ نفس اتنا اہم ہے کیوں کہ ہم اس کی کیفیات, پھر اس کا تزکیہ, اس سے ریلیٹڈ ہر چھوٹی سے چھوٹی ڈیٹیل کو یہاں پر ڈسکس کر رہے ہیں. نفس کی اہمیت کا کیسے اندازہ ہو سکتا ہے؟ گیارہویں امام کا فرمان ہے کہ جب بھی ہمارا نائب چنو تو اس میں چار شرائط کو دیکھو, اگر اس میں چار خصوصیات پائی جائیں تو وہ تمہیں ہم تک لانے کا کام کر سکتا ہے. اس میں پہلی شرط کیا ہے؟ سعا لنفسی, یعنی جس کا نفس اس کے کنٹرول میں ہو, جو اپنے نفس پہ قابو رکھتا ہو. کیوں؟ کیونکہ اگر کوئی انسان اپنے نفس پہ قابو نہیں پائے گا تو وہ ہماری راہ پر نہیں چل سکتا, اور جب وہ خود نہیں چل پائے گا تو عام انسانوں کو کیسے ان پروردگار کے چنیدہ لوگوں تک لے کے جا سکے گا؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے. اور آپ دیکھیے قرآن مجید میں بھی سورہ روم میں آیت نمبر 8 میں خدا کہہ رہا ہے اولم یتفکروا فی انفسکم, اور یہ اپنے نفسوں پر غور کیوں نہیں کرتے؟ ہمارا نفسوں پر غور کرنا کیوں ضروری ہے؟ کیوں؟ کیونکہ یہ نفس من عرف نفسہ عرف ربہ, کہ یہ نفس ہمیں پروردگار تک لے جائے گا, پروردگار تک جانے کے راستوں کو آسان کر دے گا, واضح کر دے گا. اور اس نفس کو پہچانیں گے نہیں تو اس کا تزکیہ نہیں کر سکیں گے. اگر مجھے اور آپ کو اندازہ نہیں ہوگا کہ میرا اور آپ کا نفس نفس کی کس کیفیت میں ہے, نفس ہمارا میں ہے, لوامہ میں ہے, ملہمہ میں ہے, مسولہ میں ہے, اگر ہم پہچان نہیں پائیں گے تو اسے نفس مطمئنہ تک لے کے جانا بہت مشکل ہو جائے گا. اور ہمارے جیسے عام انسان جو ایسی دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں جو مادیت بھری ہے, شہوت بھری ہے, اس دنیا میں انسان کا نفس امارہ ہونا زیادہ تر واضح ہے. ظاہری طور پر ہم سب انسان نفس امارہ میں ہی جکڑے ہوئے ہیں, ہم نفس امارہ ہی کی منزل کو طے نہیں کر پا رہے کہ ہم نفس لوامہ تک پہنچے. آج تھوڑی سی گفتگو اس نفس لوامہ پر کہ آخر نفس امارہ سے نفس لوامہ کا سفر ہے کیا. نفس امارہ میں قرآن مجید میں سورہ یوسف کی آیت نمبر 53 میں پروردگار کہہ رہا ہے وَمَا أُبَرِّئُ النَّفْسِ إِنَّ النَّفْسَ أَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ, یعنی ایک ایسا نفس ہے جس کا کام یہ ہے کہ وہ ہر لمحے تمہیں برائی کی طرف اکسائے گا. اب برائی کی طرف جب اکسائے گا تو ہوگا کیا؟ ہم گناہ کر دیں گے, برائی کی راہ پر چل پڑیں گے. اب جب ہم نے گناہ کر لیا تو اس کے جواب میں دو رد عمل ہو سکتے ہیں, ایک تو یہ کہ ہم اس کے اوپر خوش ہوں, یہ بھی نفس امارہ ہی کا بلند ترین درجہ ہے کہ اب گناہ کر لیا ہے اور اس پہ اب ڈھٹائی سے چیزوں کو سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا اس میں بہانے گھڑنا شروع کر رہے ہیں کہ بھائی سب ہی کرتے ہیں, ہم نے کر لیا تو کیا ہو گیا, اب اس دنیا میں رہنا ہے, یہ سب کچھ تو کرنا پڑے گا, کیا کریں, کرنا ہی پڑتا ہے. اگر تو نفس اس طرح کے بہانے ڈھونڈ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ نفس نفس امارہ کی پرائم پوزیشن پہ پہنچ چکا ہے کہ وہ گناہ کو تسلیم کرنے کے لیے, گناہ کا اعتراف کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. دوسرا رد عمل نفس کا کیا ہو سکتا ہے؟ کہ نفس پچھتانا شروع کر دیتا ہے کہ غلط کیا, غلط ہو گیا, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور کوئی بھی گناہ کرنے کے بعد ہر انسان کے اندر سے یہ آواز ضرور آتی ہے, اور اس وقت تک آتی رہتی ہے
जब तक कि हम इस आवाज़ को दबा नहीं देते हैं। नफ्स मलामत करना शुरू कर देता है कि मैंने क्यों किया, ऐसा क्यों किया। और परवरदिगार सूरह क़यामत की बिल्कुल इब्तदाई आयात में कह रहा है, वला उकसिमु बिलक़यामा वला उकसिमु नफ्सिल लवामा, यानी कसम है मुझे नफ्से लवामा की। और परवरदिगार का कितना पसंदीदा नफ्स हो गया है ये, जब वो अपने आप को मलामत कर रहा है कि परवरदिगार इस नफ्स की कसम खा रहा है, कि कसम है उस नफ्स की जो मलामत करने वाला है। और वैसे भी इस नफ्स को ब्लेमिंग सेल्फ और कर्सिंग सेल्फ कहते हैं। ये नफ्स बार बार गिल्ट की जो थॉट्स हैं वो जहन में लेके आना शुरू कर देता है कि गलत किया, ऐसे नहीं करना चाहिए था, ये तरीक़ाकार नहीं है। अब देखिए, अगर तो इंसान नफ्स की इस आवाज़ को सुन ले कि मैंने गलत किया, तो क्या होगा, नेक्स्ट दर्जा क्या बनेगा, इंसान अगली दफ़ा गुनाह करने से बाज रहेगा। ये पछतावा उसको रोकेगा कि अगली दफ़ा वही गुनाह जब इंसान रिपीट करने लगेगा तो वो पुरानी थॉट्स जो हैं वो जहन में दोहराई जाने लग जाएंगी कि पहले भी मैंने किया था और मुझे पछताना पड़ा था, अब मुझे दोबारा नहीं करना। यानी नफ्से लवामा सिर्फ आप में पछतावे को ही पैदा नहीं करता, बल्कि नफ्से लवामा आपको अगली दफ़ा बुराई करने से भी रोकता है। और ऐसा है कि अगर जब ये आपको बुराई करने से रोक लेता है तो फिर उसमें कंसिस्टेंसी आने लगती है। अगर मुसलसल नफ्से लवामा हमारे नफ्स को कंट्रोल करना शुरू कर दे तो इसका मतलब ये है कि हम नफ्से मुलहमा की राह पर चल पड़े हैं। अब परवरदिगार हमें बुरा काम करने से पहले इल्हाम करना शुरू कर देगा कि ये बुरा है। जैसे अक्सर औकात हमारी ज़िंदगी में आम तौर पर भी ऐसा होता है कि जब हम कोई काम करना का सोचते हैं तो उस वक़्त हमें अच्छाई या बुराई का एहसास नहीं होता कि ये काम अच्छा है या बुरा, इसका नतीजा क्या निकलेगा, नामाए अमाल में ये किस सूरत में सख्त होने वाला है। लेकिन जब वो काम अंजाम देने लगते हैं, इब्तदाई मराहिल में होते हैं, तो अंदर से कोई आवाज़, कोई ख्याल, कोई इल्हाम इंसान को रोक लेता है, वो नफ्से मुलहिमा है। और ये प्रैक्टिस से होगा, जब हम मुसलसल अपने आप को गुनाहों से रोकेंगे तब हम इस मंजिल पे जाएंगे कि नफ्स हमें, हम हर दफ़ा जब गुनाह के नतीजे में पछतावा होगा तो अगली दफ़ा ये पछतावा गुनाह से रोक लेगा। आप देखिए जनाब हुर का किरदार बेहतरीन मिसाल है नफ्से लवामा की। ये वही हुर है ना जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रकाब में हाथ डाला है और रोका है, लेकिन कुछ लम्हे गुजरने के बाद, कुछ वक्त गुजरने के बाद 9 मुहर्रम की रात को शब आशूर वही नफ्स ने मलामत करना शुरू की है जनाब हुर की ज़ात में। अंदर से आवाज़ें आने लगें कि जो मैंने कर दिया है वो ठीक नहीं है, जो मुझे करना चाहिए मैं उस रास्ते पे नहीं हूँ। सोचना शुरू किया, नफ्स ने मलामत की और नमाज फ़जर के वक्त जनाब हुर इमाम हुसैन की बारगाह में आ गए हैं। यानी ये नफ्से लवामा सिर्फ इंसान को गिल्ट महसूस नहीं करता, पछतावे का एहसास नहीं दिलवाता, बल्कि सीधा रास्ता भी दिखाता है, जो सही पसंदीदा लोगों का रास्ता है उस रास्ते की तरफ गामजन करने की राहें भी दिखाने लग जाता है। लेकिन अगर हमने इस नफ्से लवामा पे मनफी रद्द अमल ज़ाहिर किया और इसकी बात को नहीं सुना, एक्शन नहीं लिया, तो क्या होगा, फिर सारी ज़िंदगी इस्तराब में गुजरेगी। हर वक्त की परेशानी, बेसकूनी, हर चीज़ होते हुए भी सुकून मुयस्सर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि अंदर सुकून नहीं है। और वो लोग के जिनके अंदर सुकून नहीं होता, वो अपने बाहर भी सुकून को पैदा नहीं होने देते, बल्कि कुछ लोगों, आपने देखा कुछ लोग अगर किसी को खुश देखें तो उनको अच्छा नहीं लग रहा होता, उनको अच्छी फीलिंग नहीं आ रही होती कि लोग हमारे आसपास क्यों खुश हैं, क्यों मुतमईन हैं, क्यों मुस्कुरा रहे हैं, क्यों, क्योंकि उनके अंदर सुकून नहीं होता। अगर तो नफ्से लवामा को सुला दिया है तो वो बार बार नफ्स सर उठाएगा और एहसास दिलाएगा कि तुमने गलत किया, तुम गलत कर रहे हो और तुमने आगे भी गलत ही करना है। तो फिर एक नाउम्मीदी, एक पछतावे के साथ साथ नाउम्मीदी भी मिल जाएगी। परवरदिगार से जो तवक्कुल का रास्ता है वो रास्ते बंद होना शुरू हो जाएंगे। अब देखिए, अगर हम आम ज़िंदगी की एक मिसाल लें तो सुल्तान महमूद गज़नवी, उसका एक मुशीर था अयाज़, वो अयाज़ के बारे में बहुत अच्छे अल्फाज कहा करता था, बहुत तारीफ़ कहा करता था। तो जो उसके बाकी वज़ीर थे वो इस बात को कुछ ज़्यादा पसंद नहीं करते थे कि आखिर अयाज़ में ऐसी क्या खसूसियत है, क्या बात है।
तो एक दिन सुल्तान ने एक तरकीब सोची कि मैं जो बाकी वज़रा हैं उनके सामने ज़ाहिर करता हूँ कि अयाज़ में ऐसी कौन सी खूबी है। सुल्तान ने हुक्म दिया कि ये एक हौज है, अपने हाथ में उसने कुछ मोती लिए और वो मोती पानी से भरे हुए हौज में डाल दिए और कहा कि सारे वज़रा को इकट्ठा करके कहा कि मेरी दो शरायत हैं कि एक तो इसमें से मोती निकाल के लाना है और दूसरी शर्त यह है कि बदन या लिबास भीगना नहीं चाहिए। तो सब वज़रा ने बारी बारी यही कहा कि यह मुमकिन नहीं है, अगर हम मोतियों को निकालने के लिए इस तालाब में इस हौज में छलांग लगाएंगे तो बदन भी भीगेगा और कपड़े भी भीग जाएंगे। सब मना करते रहे, लेकिन जब उसने अयाज़ को बुलाया तो अयाज़ ने बात सुनी और हौज में छलांग लगा दी और जाके वो मोती निकाल लाया। अब जब अयाज़ मोती लेके बाहर आया तो सुल्तान ने गुस्से से कहा कि तुम्हें कहा भी था कि बदन और लिबास भीगना नहीं चाहिए, इस तरह से मोती लेकर आने हैं। अब अयाज़ ने ये कहा कि मैं आपने दो हुक्म दिए थे, एक मोती लाना और दूसरा बदन का ना भीगना, तो एक काम जो मैं कर सकता था मोती लाने का वो मैंने कर लिया है और बदन भीगने के लिए मैं माजरत चाहता हूँ। यानी इसी तरह इंसान अपने वजूद में से नेकियों के मोती निकालता चला जाए और जो बुराइयां हो जाएं, जो गुनाह हो जाए, उस पे पछतावे के बाइस परवरदिगार से मगफरत तलब कर ले। और ये परवरदिगार का पसंदीदा तरीन नफ्स है, नफ्स लवामा, यानी जो अच्छा करने की कोशिश करता रहता है और साथ साथ बुराइयों पे पछताता रहता है और फिर परवरदिगार से उसकी माफ़ी मांगता रहता है। यानी नफ्स लवामा एक ऐसी कंडीशन है, एक ऐसी कैफियत है कि जिसमें रज़ाइले इखलाकी ख़त्म नहीं होते, सारी बुराइयां ख़त्म नहीं होती, वसवसे, बुरे ख्यालात, बुरे आमाल साथ साथ रहते हैं, लेकिन इंसान उनको आहिस्ता आहिस्ता कंट्रोल करने की कोशिश करता रहता है। और जैसे ही इंसान नफ्स अमारा से नफ्स लवामा की तरफ आ रहा है, दरअसल वो तज़किए पे पहला कदम रख रहा है। तज़किया नफ्स की जो हम टर्म यूज़ करते हैं, इंशाल्लाह कल इस पे तफसील से बात करेंगे कि जो तज़किया है, जब इंसान एक दर्जे से दूसरे दर्जे पे नफ्स के जा रहा है, कैफियत बदल रहा है, तो वो दरअसल ये तमाम दर्जे उसे नफ्स से तज़किया नफ्स की तरफ लेकर जा रहे हैं। और ये मैंने जैसे पहले भी गुज़श्ता गुफ्तगू में भी तस्करा किया था कि ये सब कुछ मुसलसल मेहनत से होगा। और दूसरा तौफीक परवरदिगार है, तो खुदा से हमेशा मांगें। और हमारे पास ऐसी मिसालें मौजूद हैं, गैर मासूम अफराद की ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जिन्होंने अपने नफ्स अमारा से नफ्स मुतमईना तक का सफ़र तय किया है, जिसमें एक मिसाल जनाब फिज़ा की है। अब देखिए नफ्स कितना पाक होगा, कितना उजला साफ सुथरा नफ्स होगा कि जब रसूल अल्लाह के पास ये कनीज़ आई हैं और इनको मुंतखब किया गया है जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को देने के लिए, तो असल नाम तब्दील कर दिया गया। रवायात में हमें इनका नाम ममूना मिलता है, तो इनका नाम क्या रखा गया? फिज़ा। जब मैं और आप किसी का नाम रखते हैं ना, तो हम अपनी समझ बूझ, अपनी फरासत के मुताबिक रखते हैं कि खुदा करे ये बच्चा ऐसा हो। या अगर जवानी में भी किसी का नाम तब्दील करते हैं तो हम उसकी खसूसियत इस नज़र से देखते हैं कि ये खसूसियत इसमें शामिल हो जाए, नाम इस अंदाज से रखा जाता है। लेकिन जब मासूम किसी का नाम रखते हैं, नाम तब्दील करते हैं, तो वो जो पहले से मौजूद खसूसियात होती हैं उनको सामने रख कर नाम रखा जाता है। तो देखिए मासूम की ज़ुबान से क्या निकल रहा है? फिज़ा, यानी चमकती हुई, साफ शफाफ किरदार, साफ शफाफ उजला हुआ नफ्स, तमाम जो तज़किए के लम्हों से, मराहल से गुजर चुका है, मासूम की ज़ुबान से इस बीबी को फिज़ा कहा जा रहा है। और क्या मंजिलत पाई है इस बीबी ने कि जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की खलवत गाह तक रसाई है इस बीबी को, कि ये तन्हा जनाब ज़ाहरा की तन्हाइयों की वाकिफ़ हैं। और अगर आप सख्त तरीन मराहल में भी देखें तो जब दरवाज़ा गिरने का वाक़या हमारे पास आता है जनाब सैयदा का, तो बीबी ने दो लोगों को पुकारा है, दो अफराद को आवाज़ दी है। एक क्या कहा? फिज़ा, मेरा मोहसिन शहीद हो गया। और दूसरी आवाज़ किसे दी है? या मेहदी अदरकनी, उस वक्त के इमाम को बुलाया है। और परवरदिगार से दुआ है कि ए खुदाया, उस अपनी आखिरी हुज्जत के सदक़े में, उस इमाम असर के सदक़े में हम सबको अपने नफ्स का तज़किया करने की तौफीक अता फरमा।